अस्सलाम जी। गाड़ी है जी होंडा सिटी। फॉल्ट है ब्रेक नॉइज, इंजन पुअर परफॉर्मेंस, इंजन हाई फ्यूल कंजम्पशन, कंडेंसर वॉश होने वाला है, बम्पर रिप्लेस करना है, इंजन कूलिंग सिस्टम चेक करना है। शुरू करते हैं। गाड़ी क्लियर हो चुकी हुई है जी हमारी। मल्टीपल फॉल्ट के साथ आई थी, जिसमें इंजन पुअर परफॉर्मेंस था, हाई फ्यूल कंजम्पशन था, ब्रेक नॉइज थी, अलाइनमेंट बैलेंसिंग का इशू था। तमाम फॉल्ट अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो चुके हुए हैं। डिस्क रूटर रिप्लेस हुए हैं, फ्रंट ब्रेक पैड्स ब्रेक शू रिप्लेस हुए हैं, इंजन ट्यून अप हुआ है, कैटालिटिक कन्वर्टर ऑलरेडी क्लियर था, इनका टेपर एडजस्ट किए हैं, इंटेक मैनिफोल्ड, मैप एंड मैप सेंसर। जी मैं बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड हूँ आपके काम से और गाड़ी चला के अब मजा आ रहा है। पता चल रहा है कि अब कहीं सही बंदे से अपने गाड़ी का काम कराया।